अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद है सब ठीक होंगे। आज की वीडियो बहुत ज़बरदस्त वीडियो है जिसमें आप एक साउंड के बारे में सीख सकते हैं कि एक एलईडी या एलसीडी का अगर साउंड सिस्टम ख़राब हो तो उसका अल्टरनेट, उसका मुतबादिल हम कौन सा आईसी लगा सकते हैं और किस तरह हम उसको वापस दोबारा चला सकते हैं और साउंड ऑन कर सकते हैं। तो ये एक एलईडी है 32 इंच का। इसका बोर्ड है CV512H V42। तो आप देख रहे हैं, ये इसका बोर्ड नंबर है। तो इस एलईडी के साउंड का मसला है, तो इसमें मैंने एक अलहदा चिप साउंड का लगा दिया। तो आप देख रहे हैं, ये सर्किट आम तौर पर आम मार्केट में मिल जाता है 50-60 रुपए का। ये 5 वोल्ट का है। तो 12 वोल्ट का भी मिल जाता है, आप 12 वोल्ट का भी लगा सकते हैं, लेकिन मेरे पास 12 वोल्ट का अवेलेबल नहीं था तो मैंने 5 वोल्ट का लगा दिया। तो इसका ये आईसी है RDA 3118 या TP 3118, इसका इस तरह नाम है, मुख्तलिफ नामों से आता है। तो ये आईसी इसका ख़राब है, इसका आईसी नहीं मिल रहा था। तो मैंने कहा चलो इसकी जगह दूसरा साउंड का सर्किट लगा दें या इसका साउंड चालू कर दें। तो सारा मैंने ओके कर दिया, लेकिन आपके लिए मैंने कहा चलो इस पे वीडियो बना दें और आपका भी कुछ फ़ायदा हो जाए, तो इसलिए इस पे वीडियो बना रहा हूँ। तो आप ये आईसी देख रहे हैं, मैं आईसी नंबर आपको जूम करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देख रहे हैं, इस आईसी में जो वोल्ट आ रहे हैं वो इस साइड पे वोल्ट आ रहे हैं और इस साइड पे वोल्ट आ रहे हैं। तो और इसके जो यहाँ पे 2 नंबर और 3 नंबर पिन है, इस पे भी वोल्ट आते हैं, लेकिन यहाँ ये वोल्ट गायब हो जाते हैं। तो इन्हीं वोल्ट की वजह से ये आईसी अब साउंड नहीं दे रहा। तो इसका तरीक़ाकार तो ये होना चाहिए कि ये जो ऑडियो कनेक्शन है, इसके ऑडियो इनपुट है राइट और लेफ़्ट, या इनपुट जो है, तो हाँ, इसका ये तरीक़ाकार है कि हम यहाँ इस आईसी के इनपुट, ऑडियो इनपुट के साथ इसको टच कर दें और ऑडियो आ जाए। लेकिन इन एलईडी का या इस सर्किट का इस तरह ऑडियो का मसला हल नहीं होता और यहाँ पे ऑडियो नहीं आती। आप डायग्राम में भी देख रहे हैं। तो इसके जो ऑडियो इनपुट है यहाँ पे आईसी के, तो यहाँ पे हम अगर ये ऑडियो लगाएं तो ये ऑडियो नहीं आ रही। तो इसका क्या तरीक़ाकार करना चाहिए कि ऑडियो आ जाए। अगर आपके पास कोई दूसरा बोर्ड है जिसका AV आउट हो, जहाँ पे AV आउट लिखा हो, तो आपने AV आउट पे उसको ऑडियो दे देनी है। AV आउट वाले ऑडियो पिन पे आपने ऑडियो दे देनी है। जिस तरह ये बोर्ड है, इस बोर्ड के यहाँ पे नहीं है, तो कोई दूसरा जब बोर्ड हो जो दूसरे मॉडल का हो, तो उसमें AV आउट और AV इन होता है, तो वहाँ आउट पे आपने ऑडियो दे देनी है। तो इस पे AV आउट नहीं है, तो हमने ये जो ऑडियो जैक है, यहाँ पे जो इसके पीछे रेजिस्टेंस है आप देख रहे हैं, यहाँ पे मैंने इसको ऑडियो दे के इसका ऑडियो ऑन कर दिया है। तो आपने क्या करना है, आपने सबसे पहले तो इस तरह करना है कि ये जो वायर्स है, जो ऑडियो इन है, इसके साथ एक 104 या 103 का PF लगा के आपने एक एक जगह पे टच करना है और देखना है कहाँ पे आवाज़ आ रही है। क्योंकि अगर आप डायरेक्ट चेक करेंगे और शायद किसी वोल्टेज वाली जगह पे ये टच हो जाए, तो आपका जो ये आईसी है ये ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए आपने सबसे पहले उसके साथ एक PF लगा के ऑडियो को, यानी कि अगर आप आईसी के साथ भी चेक करते हैं तो आपने PF लगा के, अगर आप दूसरी किसी जगह पे चेक करते हैं तो आपने PF लगा के इसको चेक करना है। तो उम्मीद है आपको मेरी बात तो समझ आ गई होगी। तो इस एलईडी का अब साउंड बिल्कुल ओके है। मैं आपको इसका साउंड भी चेक करवा देता हूँ। तो मैंने सोचा कि पहले आपको थोड़ी इसकी थ्योरी समझा दूँ कि ये किस तरह काम करता है। तो मैं जूम करके भी आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरह मैंने कनेक्शन कर दिए। आप भी इसी तरीके से कर सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पे रजिस्टर लगे हुए हैं 2। तो यहाँ पे लेफ़्ट और राइट कनेक्शन है, तो मैंने दोनों कनेक्शन वहाँ पे दे दिए हैं। इसके अलावा इसके बिल्कुल सिंपल कनेक्शन है। यहाँ इस पे बिल्कुल वाज़े तौर पे लिखा होता है राइट और लेफ़्ट हो। ये 2 स्पीकर हैं और ये 5 वोल्ट, यहाँ पे 5 वोल्ट प्लस माइनस हो, और ये ऑडियो इनपुट हो। तो यहाँ पे ऑडियो इसकी इनपुट होती है। तो बिल्कुल सिंपल सर्किट है, आसानी से लग जाता है।
तो आप देख रहे हैं इसकी आवाज़ आ रही है और इसका साउंड बिल्कुल ओके है। तो आप देख रहे हैं। अच्छा, इसका आवाज़ कम ज़्यादा भी हो रहा है, मैं आपको थोड़ा दिखाता हूँ। ये देखिए, म्यूट भी हो रहा है, सब कुछ ओके है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आ गई होगी। और आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करना, और साथ लाइक भी करना और शेयर भी करना। तो अपनी दुआओं में याद रखना। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।